ਸੋ ਕੇਂਦਰੀ ਰਾਸ਼ਮਤੀ ਰਵਨੀਤ ਬਿਚੂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਜੋ ਤੱਕ ਰਾਹੁਲ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ ਮੁਆਫੀ ਕੇਂਦਰਾ ਰਹਾਂਗਾ ਆਤਵਾਦੀ ਸੋ ਬਿਚੂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਰਾਹੁਲ ਨੂੰ ਸੰਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜ ਕੇ ਵੀ ਕਹਾਗਾ ਆਤਵਾਦੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਕੜੇ ਅਤੇ ਪੱਗ ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਗੱਲ ਸੋ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕਤਲੇਆਮ ਕਰਵਾਇਆ ਸੋ ਰਾਹੁਲ ਪੰਨੂ ਅਤੇ ਪਾਕ ਦਾ ਤਿਕੋਣ ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਜੁਜੀ ਕਿਉਂ ਖੇਦ ਹੋਗਾ ਮੈਨੂੰ ਖੇਦ ਕਿਉਂ ਹੋਗਾ ਇਹ ਬਤਾਈਏ ਨਾ ਹਮ ਪੰਜਾਬ ਨੇ हमने तो यार अपनी पीढ़ियां खो दी पंजाब आग में जला दिया इस गांधी फैमिली ने और जिसमें मेरे दादाजी सरदार बेंत सिंह जी जो टेररिज्म इनकी गलतियों से पंजाब में आया उसको ठीक करते करते पैंतीस हजार लोग चले गए और एक मुख्यमंत्री पंजाब के वो उनको जान गवानी पड़ी और मैं उसी दिन अपने शब्द वापस लूंगा और नहीं तो मैं पार्लियामेंट में भी ये कहूंगा आप सुनिए जो बयान राहुल गांधी ने दिया सिखों को आप आप सब खड़े हैं कोई बोल दो मैं मेरे मेरे सामने आप तो मीडिया है कोई प्रश्न कर सकते हो आपको कोई सिख मिला जो राहुल गांधी ने कहा है अभी किसी को पगड़ी बांधने नहीं दी जा रही किसी को कड़ा डालने नहीं दिया जा रहा यहां किसी को गुरुद्वारे नहीं जाने दिय, दिया जा रहा सुनिए मैं मेरी पीड़ा एज ए सिख है एज ए मैं मंत्री बाद में हूं किसी पार्टी से बाद में जुड़ा हूं पहले मैं एक पंजाबी और सिख हूं अरे किस तरीके से इस परिवार ने यहाँ पे टेरर गले में डाल डाल लोगों को जलाया है इस देश में इसी दिल्ली में लोगों को लोगों के घर जो है वो आग जला जला के इनके गुंडों ने तहस नहस कर दिया तो अब अगर पन्नू उसे एंडोर्स करता है यार आप बताओ आप बताओ जो पन्नू गुरपंत पन्नू सबसे बड़ा टेररिस्ट है और जो रेफरेंडम करा रहा है खालिस्तान के लिए उसकी जबान और राहुल गांधी की जबान एक होगी तो उसको क्या कहेंगे okay. कहता हूं ये माफी खड़गे साहब को माननी चाहिए भी जो राहुल गांधी और पन्नू ने कहा है आप स्पष्ट करें कांग्रेस क्या राहुल गांधी के बयान पे खड़गे साहब ये मानते हैं भी पंजाब में या देश में सिखों को ये चीज करने की इजाजत नहीं है खड़गे साहब से आप पूछिए ना भी कोई कांग्रेस का सिख ही ले आए उनकी पार्टी का कोई ले आए जिसको गुरुद्वारे नहीं जाने दिया जा रहा जिसको पगड़ी नहीं बांधनी दी जा रही जिसको कड़ा नहीं